Good morning students, again I am here to teach you English. Students, as we have completed first chapter, I have sent you workbook PDF. So I hope you all have completed your workbook. Okay? So students, now we are going to start with unit 2. That's man's relationship with animals. What is man's relationship with animals? इसका मतलब होता है इंसानों का जानवरों के साथ लगाव. Some of you may have pet like dog, cat. तो आप लोगों को पता है उनका रिलेशन हमारे साथ कैसा है, how they feel, how we feel for them. This only we are going to learn in this chapter. Please open your book. अपना बुक खोलिए. हाँ बच्चों देखिए, एक्टिविटी 1 में क्या है, एक स्टोरी दी हुई है. किसकी? अरब की. Once there was an Arab who owned a very fine horse. The Arab treated him with care and kindness. One day the Arab was attacked by some robber. क्या हुआ? एक अरब करके बच्चा आदमी था जो एक हॉर्स को पाला था उसने, ठीक है. एक दिन क्या हुआ, उस अरब पे चोरों ने अटैक कर दिया. He fell off the horse. वो हॉर्स पे से गिर गया. He was so seriously wounded that he was not able to get up. His horse saw this. He understood that his master was badly hurt. क्या हुआ, वो हॉर्स पे से गिर गया और वो उठ भी नहीं पा रहा था, उसको बहुत चोट लग गई थी. वाउंडेड मतलब चोट लगना. उसका हॉर्स समझ गया कि पक्का मेरे जो मास्टर है उनको बहुत बुरी तरह से चोट लगी है. ही सीज्ड हिज मास्टर्स बेल्ट विद हिज टीथ एंड ब्रॉट हिम होम. उसने अपने दांतों में मास्टर का बेल्ट पकड़ लिया और उनको होम लेके घर लेके आया. पीपल हु सॉ दिस प्रेज्ड बोथ द हॉर्स एंड हिज मास्टर. जो भी लोगों ने ये सब देखा उन्होंने बहुत तारीफ़ की हॉर्स और उसके मास्टर्स की. ये आपको पता चला बेटा ये स्टोरी. इस स्टोरी के बीच में आपको कुछ क्वेश्चंस दिए हुए हैं. पहला क्वेश्चन है, हाउ डिड द हॉर्स हेल्प द मास्टर. हॉर्स ने मास्टर को कैसे हेल्प किया. तो देखो मैंने यहाँ पे आंसर फर्स्ट टिक किया है. सेकेंड, व्हाट डज द इंसिडेंट कन्वे अबाउट मैन एंड एनिमल रिलेशनशिप. ये स्टोरी में मैन और एनिमल का रिलेशनशिप के बारे में क्या बताया है. ये बताया कि दोनों के बीच में लव है, अट्रैक्शन है और जो एनिमल है वो मास्टर के लिए बहुत लॉयल है. राइट स्टूडेंट्स. नाउ स्टूडेंट्स सी द बी. शेयर विद द क्लास द थियोरी ऑफ राणा प्रताप चेतक एंड हिज लॉयल्टी. आपने राणा प्रताप और उनका घोड़ा चेतक की तो स्टोरी सुनी होगी, ठीक है. तो क्लास में अपनी वो स्टोरी शेयर करना. नाउ स्टूडेंट्स कंटिन्यू विद एक्टिविटी 2, अ सीक्रेट फॉर 2. ये भी एक स्टोरी है एक हॉर्स एंड उसके मास्टर की. मॉन्ट्रियल इज़ अ वेरी लार्ज सिटी ऑफ कनाडा. कनाडा का एक बहुत बड़ा सिटी है मॉन्ट्रियल. एंड इट वॉज सम वेरी वाइड एंड बिग स्ट्रीट लाइक प्रिंस एडवर्ड स्ट्रीट. वहाँ पे रास्ते मतलब जो रोड थे वो भी बहुत बड़े बड़े थे. प्रिंस एडवर्ड स्ट्रीट. नो वन न्यू दिस स्ट्रीट एज वेल एज डिड पियर ड्यूपिन. पियर हैड डिलीवर्ड मिल्क टू द फैमिलीज ऑन दिस स्ट्रीट फॉर द 30 ईयर्स. मतलब कोई भी इस रास्ते को अच्छी तरह जानता नहीं था जितना कि पियर ड्यूपिन जानता था. पियर ड्यूपिन जो था वो उस रास्ते पे जितनी फैमिलीज रहती थी उनको 30 ईयर्स से उनको मिल्क देने जाता था. ही वॉज वन ऑफ द मैनी मिल्क वैगन ड्राइवर्स दैट वर्क फॉर मिल्क कंपनी. वो उनमें से एक था जो मिल्क का वैगन ड्राइवर का काम करते हैं मिल्क कंपनी के लिए. ड्यूरिंग द फर्स्ट 15 ईयर्स द हॉर्स विच ड्रू द मिल्क वैगन यूज बाय पियर वॉज लार्ज वाइट हॉर्स नेम जोसेफ. और जो वो हॉर्स का यूज़ करते थे मिल्क ले जाने के लिए वो 15 साल से उसी हॉर्स को यूज़ कर रहे थे मिल्क देने के लिए. व्हेन द बिग वाइट हॉर्स फर्स्ट केम टू द मिल्क कंपनी ही डिड नॉट हैव अ नेम. They told Pierre that he could use the white horse. Pierre stroked the horse's neck and looked into his eyes. This is a nice horse, a kind and a gentle one, said Pierre. I will name him after Saint Joseph, who was also very kind and gentle. मतलब जब वो हॉर्स पहली बार आया था ना तो उसका नाम नहीं रखा था किसी ने. तो पियर को कहा तुम ये वाइट हॉर्स यूज़ कर सकते हो. तो पियर ने उसकी आंखों में देखा, उसका गला से टच किया और बोला कि बहुत अच्छा हॉर्स है, वो बहुत जेंटल भी है, बहुत काइंड भी है. मैं इसका नाम सेंट जोसेफ के नाम पे रखूँगा. क्यों? क्योंकि सेंट जोसेफ भी बहुत काइंड और जेंटल थे. विदिन अ ईयर जोसेफ न्यू द मिल्क रूट एज वेल एज पियर डिड. मतलब जिस तरह पियर को रास्ते याद थे जोसेफ को भी याद हो गए. पियर यूज टू से दैट ही डिड नॉट नीड रिन, ही नेवर टच दैम. ईच मॉर्निंग पियर अराइव टू द स्टेबल ऑफ द मिल्क कंपनी एट 5 o'clock. द वैगन वुड बी लोडेड एंड जोसेफ हिच टू. मतलब वो हर मॉर्निंग 5 o'clock को आ जाता था. पियर अराइव द स्टेबल ऑफ मिल्क कंपनी और द वैगन वुड बी लोडेड एंड द जोसेफ हिच टू इट. हिच मतलब बांध देना. पियर वुड कॉल सॉफ्टली द जोसेफ, गो ऑन माई फ्रेंड, एंड दिस स्प्लेंडेड कॉम्बिनेशन वुड स्टक प्राउडली डाउन द स्ट्रीट. और रोज़ ये काम होता था. वो अपने जोसेफ को बोलता था गो ऑन माई फ्रेंड और दोनों अपना
स्टार्ट कर देते जाना वहाँ मिल्क देने के लिए। द वैगन विदाउट एनी डायरेक्शन फ्रॉम पियर वुड अराइव इन प्रिंस एडवर्ड स्ट्रीट। मतलब जो वैगन था वो डायरेक्शन नहीं बताता था पियर उसको, लेकिन वो अपने अपने स्ट्रीट पे प्रॉपरली पहुँच जाता था। द हॉर्स वुड स्टॉप एट द फर्स्ट हाउस, अलाउ पियर परहैप्स 30 सेकेंड टू गेट डाउन फ्रॉम हिज सीट एंड पुल द बॉटल ऑफ मिल्क एट द फ्रंट डोर। मतलब क्या होता था, जैसे वो एडवर्ड स्ट्रीट पे जाता था वो पहले घर के पास रुकता था और पियर को 30 सेकंड का टाइम देता था कि अपनी सीट से उतरो और फ्रंट डोर पे मिल्क दे दो। अगेन द हॉर्स वुड गो ऑन स्किपिंग 2 हाउस एंड स्टॉपिंग एट द थर्ड। फिर 2 घर छोड़ के, स्किपिंग मतलब छोड़ना, 2 घर छोड़ के वो तीसरे घर पे खड़ा रहता था। सो डाउन द लेंथ ऑफ स्ट्रीट the two would go. Then Joseph would turn around and come back along with the other side of street. फिर वो वापस आके दूसरे साइड के स्ट्रीट पे जाता था। Yes, Joseph was really a smart horse. At the stable, Pierre would boost the Joseph skill. I never touch the rein. He knows just where to stop. मतलब मैं कभी वो हंटर की तरह नहीं जो जिससे मारते हैं, लकड़ी टाइप होता है, बोले मैं कभी रिन यूज़ नहीं करता क्योंकि मुझे पता है, उसको जोसेफ को हमेशा पता होता है कि उसको कहाँ रुकना है। वाई अ ब्लाइंड मैन कुड डू माई जॉब विद जोसेफ पुलिंग द वैगन। उसने कहा क्यों, एक ब्लाइंड मैन भी जोसेफ के साथ जॉब कर सकता है क्योंकि उसको पूरा नॉलेज है कहाँ रुकना है, कब चलना है, इसलिए मुझे रिन की ज़रूरत नहीं है। स्टूडेंट्स, आज मैं यहीं तक पढ़ाऊँगी। नेक्स्ट लेक्चर में मैं कंटिन्यू करने वाली। ओके, टिल हियर आप लोग को जो भी वर्ड्स अंडरलाइन किए हुए हैं इसमें वो वर्ड्स 5 टाइम लिखने हैं। ओके, दैट्स अ होमवर्क। टेक केयर।